आसंतु बुली जिबा केउंझर एवं मयूरभंज जिला सीमार अवस्थित थिबा भीमकुंड को। भीमकुंड गले आपण माने सेटारे कोन देखिबे एवं तार रहस्य विषय निहाती जानिबा दरकार एवं किपरि जिबे सेटाकू ए वीडियो देखिले आपण माने सब किछि जानि जिबे। तबे दर्शक बंधु भीमकुंड जलप्रपात मयूरभंज जिलार बैतरणी नदी कूल अवस्थित एवं बारिपदा सहर प्राय 125 किलोमीटर एवं करंजिया 40 किलोमीटर दूर में अवस्थित। एठारे सान कुंड एवं बड़ कुंड दुईटी जलधार अच्छी उभय पौराणिक कहानी सहित जड़ित। यह केउंझर एवं मयूरभंज जिला सीमार ही अवस्थित। भीमकुंड जलप्रपात निकट एक कुंचेश्वर महादेव मंदिर एवं महाबली भीमक एक बड़ प्रतिमा मध्य अच्छी। यही भीमकुंड जलप्रपात निकट एक उच्च प्रहरी घर अच्छी जोठारे जड़े मयूरभंज पाशर समग्र भीमकुंडर सुंदर दृश्य उपभोग करें। यही भीमकुंड दुई पार्श्वर दृश्यमान होता है। गोटे हूँ मयूरभंज एवं अन्यटी हूँ केउंझर पार्श्वर जहाँ केउंझर सहर प्राय 60 किलोमीटर दूर में अवस्थित। भीमकुंड जलप्रपात पार्किंग प्रवेश शुल्क 30 टଙ୍କା थिला बेले एवं प्रहरी घर शुल्क प्रति व्यक्ति 10 टଙ୍କା रही। तेज पर्यटकों भीमकुंड निकट में एक भीमकुंड सरकारी बंगला एवं पिकनिक क्षेत्र अच्छी। यही स्थान में पार्टी करने पिंडीर व्यवस्था अच्छी एवं पानीर सुविधा अच्छी जहाद्वारा पर्यटक माने एठाकू आसी परिवार एवं बंधु मान सहित मजा करें। भीमकुंड जलप्रपात राज्य एवं राज्य बाहर पर्यटक मानक जंगल मध्य सुंदर परिवेश परिदर्शन करने को आकर्षित करें। किंबदंती अनुसार जना पड़े जे पांडव माने विराट नगर में जहाँ वर्तमान कप्तिपदा कहुए से गुप्त जीवन सेठारे बिताउथिले। समय रे भीम एवं द्वितीय पांडव एही पुष्करणी रे स्नान करथिले। जनवरी मासरे मकर पर्व समय हजार हजार लोकों प्रबल भिड़ होता है एवं पवित्र बुड़ा पकाई था माने समस्ते। पर्यटक माने प्रायतः शीत दिन ए कुंड को परिदर्शन करने को आसी था। भीमकुंड जलप्रपात होउछि ओडिशार मयूरभंजर सर्वोत्तम पर्यटन स्थान। आपण माने एठारे ट्रेकिंग वन्यप्राणी चिन्हट फोटोग्राफी पिकनिक पे आरामदायक आपण माने मजा नहीं पारे। आपण माने एठी माने जलप्रपात निकट पाखे एक शौचालय पाइजिबे एवं पार्किंग सुविधा मध्य आपण माने भीमकुंड जलप्रपात निकट एक पार्किंग क्षेत्र उपलब्ध अछि जोठारे परिदर्शक माने सेमानकर जानवाहन मध्य पार्क करि परिबे। एवं आपण माने खाद्य पानीय कथा जदि कहबाक जाउछन्ती तेबे जलप्रपात निकट रे स्थानीय स्टॉल एवं रेस्टोरेंट उपलब्ध अछि जा विभिन्न प्रकार खाद्य एवं पानीय प्रदान करंती। तेबे दर्शक बंधु केउंझर भीमकुंड जलप्रपात दूरता 64 किलोमीटर, घटगां तारेणी भीमकुंड जलप्रपात दूरता 37 किलोमीटर, भुवनेश्वर भीमकुंड जलप्रपात दूरता 193 किलोमीटर, तेज बालेश्वर भीमकुंड दूरता 124 किलोमीटर। आपण माने केउ जिल्ला देखुछन्ती निहाती कमेंट बॉक्स रे आपन जिलार नाम निहाती लिखंतु। तेबे दर्शक बंधु आज पाए रहउछि आउ गोटे वीडियो रे पुणी एक देखा हबो आउ गोटे पर्यटन स्थली को नै। आज पाए रहउछि नमस्कार।